स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ऑफिशियल रोहित टेक सेट में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि जो अपने लोग नंबर डायल करते हैं तो इसमें जो आवाज़ आती है वो आवाज़ कैसे बंद करें। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर दिखेगा साउंड वाइब्रेशन। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना और नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पर ये जो टच साउंड्स लिखे हुए हैं यहाँ पर इसको अनेबल कर देना है और जो डायल पैड ट्यून लिखा हुआ है इसको भी अनेबल कर देना है। इसको अनेबल करने के बाद आपको सिंपली कुछ नहीं करना है और चले जाना है बैक। और आप अब देख सकते हैं कि आपके बटन सही हो गए हैं और यहाँ पर आपको कोई भी किसी भी प्रकार की आवाज़ देखने को नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। थैंक यू सो मच।